just want to ask you that if you are doing fishing, you just told me that we have to get a license. Mm-hmm. So what type of license is that? That's a fishing license. Okay, so some nearby any coast? You can go on the Fish and Wildlife online. Okay. And buy your license online. Okay. So Fish and Wildlife is like the, something is like the that website. If we in back home India, well, the thing is that if someone is doing fishing, so they coat the fishes and sell them in the market or something like that. So you guys do that the same? Like if you no, you won't catch fish and sell them here. That's it's not the same. Yeah. You need a commercial. No, I'm just asking because I have seen these things in India. So that's why That's not the way it works here. Fishing license is for recreation. Okay. And you can keep only 2 fish. Okay. Right? So you can't just keep as many fish as you want. Okay, okay, yeah. You can only keep 2. Per day? Per day. Okay. 2 per day. Wow. So, and if you wanted to do a commercial fishing, you got to go all through the commercial fishing. That's totally different. Totally different ball game. So if you're, this is all for recreation and if you want to eat a fish or two. Okay. But there's big conservation. Yeah. We're all, us anglers are all about the conservation. So this is something about illegal thing. And if we took more than 2 fishes. If you take more than your catch and them in market and they're under a certain size. Oh, okay. You're not supposed to keep them. The terms and conditions are also about size. So you don't want to keep the really big guys and you don't want to keep the really small guys. You want the in between. Okay, okay. Yeah, you want the smaller ones. You want the teenagers. Yeah. Not the bigger one. Not the super small and not the super big. You want the ones that are in between. Younger and the teenager. That's right. School going fishes. तो उसने क्या बताया कि अगर हम यहाँ फिशिंग करनी है ना हमें, तो हमारे पास लाइसेंस होना चाहिए. उसके बिना हम कर नहीं सकते, वो इलीगल होगा. दूसरी बात, अपने इंडिया में क्या होता है, अगर कोई फिशिंग कर रहा है तो वो मोस्टली किस पर्पज से करते हैं? मतलब हॉबी तो बहुत कम लोगों की होती है. मोस्टली वो करते हैं मतलब उनको वापस बाजार में बेचने के लिए, पैसे बनाने के लिए. इस बंदे ने बताया कि अगर आपके पास लाइसेंस है उसके बाद भी आप उनको बेच नहीं सकते, और अगर आपको लेके जानी है ना घर पे, तो भी आप दिन की 2 ही फिशेज घर पे लेके जा सकते हो. बाकी उसमें भी टर्म्स एंड कंडीशन ये है कि उनकी जो साइज है ना वो मीडियम साइज होनी चाहिए. न तो मतलब साइज तो क्या, मतलब एज जो है ना, उसने बताया कि टीनेजर एज के होने चाहिए, न तो एकदम ही बच्चे और न एकदम ही जो मतलब एज्ड हैं वो होने चाहिए. टीनेजर होने चाहिए, उनको आप ले जा सकते हो. वो टर्म्स एंड कंडीशन में है. उसकी साइज भी कुछ बताई थी उसने. तो अच्छा एक्सपीरियंस था यार, फिशिंग करने में मिली, मैं तो बड़ा खुश हूँ यार. बाकी आपने वीडियो में देखा ही. हाँ, तो मनीषा कैसा था तुम्हारा एक्सपीरियंस फिशिंग का? एक्सपीरियंस वाज गुड. ओके. हिज नेम वाज एंडी एंड काफी कुछ बताया उसने हमें लाइसेंसिंग के बारे में, फिशिंग के बारे में. फिशिंग करके भी दिखाई, फिशिंग करने भी दी. मैंने भी ट्राई की थी यार, सही. अच्छा एक्सपीरियंस था. कोई फिश नहीं मिली, बट ही गॉट वन. या इट वाज क्वाइट बिग. Not big, teenager. हाँ, teenager, वही तो. बट अच्छा एक्सपीरियंस था यार, मतलब. बट अच्छा एक्सपीरियंस था, he was a nice guy. अभी तो हम लोग ग्रैंड रिवर घूम रहे हैं, तो वहाँ पे ही हमें ये सब हुआ, मतलब ये सब एक्सपीरियंस किया हमने. And we share more with you. या पूरा ग्रैंड रिवर का पूरा जो फॉरेस्ट ट्रेल है वो सब घुमाया है मनीषा को. अब यार इतनी दूर चल के आई है तो घुमाना तो बनता ही है ना, वरना गुस्सा होगा दोबारा नहीं आएगी फिर. Exactly. पहले ही बोला था मैंने, अगर मैं घर में बैठी तो फिर पिटोगे सब. तो मनीषा एक बात और पूछना चाहूंगा यार आपसे. हाँ जी. लाइक आपने हमारे घर का खाना खाया है, मेरे हाथों से बना हुआ, उसके लिए क्या कहना है आपका? दीपक ने बनाया है साग रोटा. ओके. राजस्थानी डिश. ओके. इट वाज वेरी टेस्टी. आई मस्ट से मैंने पहली बार ट्राई किया था. आप लोग भी रेसिपी ढूंढो, बनाओ एंड खाओ. ओके. चलो यार, क्वाइट हेल्दी आई वुड से. थैंक यू. तो मेरा मनीषा जो अब जो क्वेश्चन है वो ये है कि मनीषा अकोमोडेशन जो ऑप्शंस हैं वो ब्रैंटफोर्ड में कैसे हैं? बिकॉज अगर एक इंटरनेशनल स्टूडेंट कनाडा आ रहा है और वो जिस लोकेशन में जा रहा है तो उसकी पहली कंसर्न होगी अकोमोडेशन. हमें पता है, वो चीज़ हमने फेस की है. तो मैं ये पूछना चाहता हूँ जो वहाँ पे रेंट कॉस्ट है, मतलब अगर मिनिमम मार्जिनल हम अप्रोक्स एक वैल्यू लेके चले, मंथली बंदा अगर शेयरिंग में रह रहा है तो उसकी कितनी प्राइस होगी रेंट की? शेयरिंग आई थिंक शेयरिंग वुड बी $300 और private is like $450 to $450 per month. Accommodation I think same ही है, थोड़ा सा सस्ता भी मिल जाता है यहाँ पे किचन में. जैसे मेरा जो है रेंट है वो 280 है शेयरिंग में है. अगर मैं प्राइवेट चूज करता हूँ तो प्राइवेट में भी आपको 400 और 350 में मिल जाते हैं. अपार्टमेंट में मिलेगा आपको, घर में नहीं मिलेगा. ऐसे कोई जो हाउसिंग होती है उनमें वहाँ नहीं मिलेगा आपको ऐसे इतना सस्ता. बट जो अपार्टमेंट्स है ना, बड़ी बड़ी बिल्डिंग है वोटरलूड साइड एरिया में, वहाँ पे आपको 350 में प्राइवेट रूम मिल जाता है. बट किचन जो होता है वो शेयरिंग में होता है. अपार्टमेंट्स बहुत ज्यादा अफोर्डेबल हैं, बट उनमें लीज एग्रीमेंट साइन करना होता है. एक लीज साल का रहता है, सही तो बात है.
अगर आप एक जगह रह रहे हो कंटिन्यूअस, तो इट्स बेटर आप अपार्टमेंट लो, अदरवाइज ऑप्शंस मंथली वाले बहुत बहुत रेयरली मिलता है कहीं पे, लीज ही साइन होती है हर जगह. ओके, सो दैट्स गुड. लाइक दोनों जगह अकोमोडेशन के लिए सही है, मतलब प्राइस भी अच्छी है, सिमिलर है, बट हां तो वन ही. एंड द लास्ट थिंग इज दैट लास्ट में मेरे को ये पूछना है मनीषा से कि मनीषा अभी 2 दिन यहाँ घूमी है, तो वो दो महीने से वहाँ रह रही है और अब 2 दिन यहाँ घूमी है, तो उसका क्या एक्सपीरियंस रहा है कि लोकेलिटी वगैरह को, पब्लिक एरिया को लेके, और कैसा मतलब यहाँ माहौल कैसा है भाई? आई थिंक सिमिलर है. मैंने ब्रैंडफोर्ड इतना एक्सप्लोर नहीं किया बिकॉज वहाँ मेरे फ्रेंड्स नहीं हैं. यहाँ पर हम सारे इकट्ठे हो गए थे, आपने वीडियो में देखा होगा. तो इसीलिए यहाँ पे ज्यादा घूमने के ऑप्शंस मुझे दिखाई दिए. सो फार अभी मैं ब्रैंडफोर्ड में नहीं घूमी हूँ, बस गुरुद्वारा और मॉल गई हूँ अभी तक, तो मैंने उतना ही देखा है अभी तक. बट स्टिल आई बिलीव कि ब्रैंडफोर्ड में भी है जगहें घूमने के लिए अगर हम एक्सप्लोर करना चाहें तो. वो भी अच्छा है मतलब, तो जगह दोनों ही बेटर है ना लोकेलिटी के. बट मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है कि व्हाई किचनर इज बेटर देन ब्रैंडफोर्ड, वो ये है कि आपको यहाँ 3 लोकेशन के ऑप्शंस मिलेंगे, किचनर, वाटरलू, कैम्ब्रिज. तीनों लोकेशन आपके आसपास हैं, तो आप वहाँ पे जॉब वगैरह के लिए, सबसे मेन पॉइंट हमारा जॉब होता है, तो हम वही प्रेफरेंस देखेंगे. रेंट दोनों जगह का सेम ही है, तो अपने पास जहाँ 3 ऑप्शंस हैं, मतलब एक तो अपने पास एक ही ऑप्शन है जॉब का, एक 3 ऑप्शन है, तो मैं तो 3 ऑप्शन के साथ जाऊँगा. जैसे कि मैं अभी किचनर रह रहा हूँ, मनीषा का था फैक्ट्री वर्क के लिए, तो उसको वहाँ इजीली मिल रहा है. मेरे लिए ब्रैंडफोर्ड ज़्यादा प्रेफरेबल है क्योंकि जो नए लोग आते हैं उनको इजीली रेस्टोरेंट में जॉब नहीं मिल रही है. अब विंटर्स आने वाली है और मुश्किल हो जाएगा जॉब मिलना. तो जो ज़्यादा से ज़्यादा काम आई बिलीव ब्रैंडफोर्ड में ही मिल रहा है लोगों को, तो आई विल प्रेफर ब्रैंडफोर्ड. हाँ, और दूसरा ये भी रीज़न है इसका वहाँ शिफ्ट होने का, एक तो ऑनलाइन क्लासेस है, दूसरे इसके रिलेटिव्स रहते हैं वहाँ पे, दीदी वगैरह रहती हैं इसकी. एंड आई एम वेरी हैप्पी कि मैंने मनीषा को, मतलब यार हमने पहले, हमारा प्लान था ब्रैंडफोर्ड जाने का, बट आई एम हैप्पी दैट उसने मेरे कहने पे भाई वो ट्रैवल करके 2 दिन यहाँ पे अपना टाइम निकाल के, इतना कीमती वक्त दिया इन्होंने. तीसरा दिन हो गया आज. तीसरा दिन हो गया क्या? हाँ. चलो भाई तीसरा दिन हो गया, अभी क्या था चौथा दिन भी हो जाए सुबह का. चौथा दिन नहीं होगा. मैं सचमुच चला जाऊंगा. मैं जा रहा हूँ. अरे तू जा रही, लास्ट वीडियोस नहीं देखी है प्लीज आके वीडियोस देखें. एंड इन लास्ट आई वांट टू आस्क मनीषा टू से समथिंग अबाउट माय चैनल एंड समथिंग मोर. लव लाइक सपोर्ट एंड शेयर हिज वीडियोज. बहुत ज़्यादा एफर्ट कर रहा है हर वीडियो के लिए ताकि आपको नॉलेज मिल सके यहाँ आने के बाद, ईजी रहे आपको. लव लाइक शेयर सपोर्ट दीपक स्वीडियो. ओके, थैंक यू सो मच. थैंक यू मनीषा एंड थैंक यू गाइस. थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो. दिस इज ऑल अबाउट टूडे. जल्दी मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में. थैंक यू सो मच.